तो दोस्तों आज हम लगा रहे हैं वो लाइन शीट। अभी तैयार है पूरी तरह। ठीक है, ऐसे और ये हो गई है। अब इसमें करते नहीं हल्कियाँ, पहले भारी बहुत होती है ना, इसलिए थोड़ा जैसा भी दिखा दे इधर को आगे इनको टाइट कर से। इसको बोलते हैं एलंकी वाली सीट। ये एलंकी से लगती है इससे और इसी से खुलती है। ठीक है, इस वीडियो को शेयर और जरूर करना।